मेरा प्राइवेट, सोचा तो पार, कौन जाने वेयर, ये मेरा फेयर। फाइनली आज हमने जो है इसको बड़ा कर दिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं, और यहाँ तक कर दिया। अब ये लास्ट है, अब 7-8 दिन और, उसके बाद हम इसे निकाल देंगे। अभी ये 1 kg का हो गया है, आप देख सकते हैं। सारा 1 kg में बराबर वेट का, हर एक दो इधर उधर है, लेकिन सब अभी बराबर हो गया है। एक दवाई और है जो कि 3 दिन से चल रहा है, वो दवाई हम आपको दिखा देते हैं कि ये बिस्लरी का बोतल है, इसमें हमने भरा है इसको, क्योंकि ये छोटा वाला बोतल नहीं आता है, इसका बड़ा ही बोतल आता है। तो ये लीवर टॉनिक है गाइस। तो इसका जो काम होता है वो लीवर को स्वस्थ रखना होता है, जिससे कि चूजा अच्छे से खाना खा पाए, और उनका लीवर सही रहेगा तो उनका जो बीट होता है वो सही से होगा, और खाना भी वो ज़्यादा खाएंगे, पानी भी ज़्यादा उठाएंगे। तो हम इसे पानी में मिला के देते हैं। ये 3 से 4 दिन तक, लास्ट तक लीवर टॉनिक चलते रहता है। अगर आपको लगता है कि दाना पानी नहीं सही से खा रहा है तो आप दे दीजिए, अपने हिसाब से दीजिए, या फिर आप जहाँ से लेंगे ये हम तो हर चीज़ इनको ज़रूरत है। अगर आप प्रोटीन कम दे रहे हो, कैल्शियम कम दे रहे हो इसको, तो उसका भी मैं दिखा रहा हूँ कि अगर आप कैल्शियम कम देते हो तो उससे हड्डी कमज़ोर होती है, और हड्डी कमज़ोर होती है तो ये हालत हो जाती है। तो इस बार इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि इस बार बहुत कम हुआ है ये चीज़। पहले जो होता था 12, 15, 20, 30 ऐसे मुर्गे होते थे जो जिनको ये प्रॉब्लम हो जाता था। तो ये हड्डी के कारण, ये हड्डी इनका मजबूत नहीं होता था, पैर मजबूत नहीं होते थे, इस कारण से ये पैर पे अपने खड़े नहीं हो पाते थे। क्योंकि जब ये छोटे होते हैं उस टाइम में हम इसको बहुत दौड़ाते हैं, क्योंकि रात भर सोने नहीं देते। 24 घंटे तक बोला जाता है कि सोने नहीं देना है चिक्स को, जगाते रहो, क्योंकि अगर ये सो जाएंगे तो फिर इनके अंदर में कुछ वो होता है, वो फंस जाता है सही से। मतलब अगर पानी वानी गुड़ और हल्दी पीते रहते हैं तो उससे उसका फ्रेश रहता है वो चीज़। इस कारण से हम उसको दौड़ाते रहते हैं, उसके कारण इनका पैर बहुत चलता है छोटे से उम्र में। तो उसके कारण आगे धीरे धीरे बढ़ते वो कमज़ोर हो जाता है। तो उस चीज़ पर अगर हम शुरुआती में ध्यान दे देंगे कि कैल्शियम इनको ज़रूरी है, वो अगर आप किसी मेडिकल जो इन सब का दवाई रखते हैं, जो वेटनरी मेडिकल होता है वो सब दवाई रखते हैं, तो अगर आप उनसे पूछेंगे, या फिर जो इनका धंधा करते हैं, जो मतलब जो डीलर होते हैं, वो सब जो इनका काम, तो वो आपको बताएंगे कि इसमें कौन सा दवाई देना चाहिए, कौन सा दवाई नहीं देना चाहिए, वो आपको वही बता देंगे। तो यही सब है आज। तो आज हमने इसको यहाँ तक बढ़ा दिया है, और अब वेट करेंगे। अब मैं आगे का वीडियो डायरेक्ट जिस दिन 2 किलो का हो जाएगा, या फिर 250, मतलब क्या बोलते हैं, 1.5 किलो का हो जाएगा, तो फिर मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। अब अगर मैं रोज़ का, अब वीडियो भी सेम प्रोसेस चल रहा है, अभी कुछ इसमें बदलाव नहीं हो रहा। एक बदलाव हुआ था जो मैंने आज आपको बता दिया था कि जो है हमने लीवर टॉनिक चलाया था, और कौन सा लीवर टॉनिक, ये कंपनी मैं नहीं बता सकता हूँ क्योंकि ये उन्हीं के पास रहता है और वही देते हैं। वो भी नहीं बताते हैं कि कौन सा कंपनी का ये लीवर टॉनिक है, वो खुद ही दिए हमको, और हम बोले कि आप चलाओ इसको, ऐसे उसने बता दिया कि इस पानी में इतना मिलाना है, देना है। वो खुद ही बता देते हैं, वो खुद ही दवाई रखते हैं। वैसे अगर आप जाओगे, अगर जहाँ भी जाओगे लीवर टॉनिक लेने के लिए, तो वो खुद ही बता देंगे। ज़रूरी नहीं है कि अगर ये कंपनी का है तो यही कंपनी का लीवर टॉनिक, कोई सा भी आप लीवर टॉनिक चला सकते हो, बस लीवर टॉनिक होना चाहिए जो इनको सूट करे, इनके लिए हो, तो आप चला सकते हो। बहुत सारे मेडिसिन होते हैं जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये भी एक मेडिसिन है, ठीक है, जो हमने ख़त्म कर दिया है। ये होते तो इंसान के लिए है, लेकिन इनको भी दिया जाता है। सेट्रिजिन हो गया, ये सब भी इनको दिया जाता है। अगर बुखार हो गया या फिर कोई एलर्जी हो गया तो वो भी दिया जाता है। तो अगर आप, सबसे बेस्ट चीज़ होता है कि अगर आप
पहले फार्मर मतलब आपने स्टार्ट किया है तो आप अपने डीलर के हिसाब से चलो, या फिर हाँ अगर आपको लग रहा है कि कोई दिक्कत हो रहा है, कोई परेशानी हो रहा है, तो आप एक बार डीलर से संपर्क कर सकते हो। अगर वो अच्छे होंगे तो वो आपको बताएंगे, या फिर आप कोई मेडिकल में जाके पता कर सकते हो कि वेटनरी मेडिकल है, या फिर आप बहुत सारे आजकल तो वेटनरी डॉक्टर्स भी हो गए हैं जो कि इन सब का देखभाल करते हैं, बताते हैं, तो उनसे भी आप संपर्क कर सकते हो, वो भी बता देंगे कैसे क्या देना होता है। दाना मैं दिखा देता हूँ गाइस कि कौन सा दाना है। यही दाना है, और ये है पारस का, ये 15 बोरा दाना है गाइस, 15 बोरा, जिसमें से अभी 3 बोरा ख़त्म हो चुका है। बड़ी बात यह है कि अगर शुरुआत में जब हम प्री स्टार्टर चलाते हैं तो वो हम दिन भर खिलाते हैं, एक बार भी ख़त्म नहीं होने देते, दिन भर खिलाते हैं उसको, तो उस टाइम में बहुत ज़रूरत होता है इस चीज़ का। और उसके बाद जैसे ही प्री स्टार्टर ख़त्म होता है तो टाइम टू टाइम हम दाना चलाते हैं। पानी तो हर वक्त देना है, पानी 24 घंटे देना है उसको, पानी कभी ख़त्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो है पानी ही है। अगर आप पानी नहीं देते हैं और ये दाना खा रहे हैं, ठीक है, तो उससे क्या होता है ना कि इनका जो दाना होता है वो गले में फंस जाता है, फंसने के कारण इन सांस लेने में दिक्कत होता है, वहीं पे वो मर जाता है। तो उसका ये होता है कि दाना जो है, दाना जैसे ही देते, पानी बहुत ज़रूरी होता है, पानी कभी भी बंद नहीं करना चाहिए, 24 घंटे पानी देना चाहिए, चाहे आप पानी में दवाई दो चाहे ना दो, बस 24 घंटे आप दो। अगर आप पूरे दिन दवाई चला रहे हो तो कम से कम एक टाइम आप सादा पानी ज़रूर दो उसको। और उसके बाद रहा स्टार्टर चलाने का, तो जब ये बड़े हो जाते हैं तो फिर 2 टाइम चलाओ, सुबह और 7 बजे रात को, शाम को, मतलब वही रात शाम, इधर तो रात ही हो जाता है 7 बजे। नहीं है, पालने में बहुत मेहनत लगती है, रात भर जागना पड़ता है। और जैसे कि कल बहुत तेज़ बारिश भी हो गई थी, इसके कारण से लाइट चली गई थी और फिर दिक्कत हो गया था बहुत ज़्यादा, तो हमने ये गैस लैंप है यहाँ पे, एक ये रहा, एक ये बगल में है, तो दोनों जला रखे थे यहाँ पे। और जब से चला रहे तब से तो अच्छा ही जा रहा है, एक बार भी हमने बंद नहीं किया, क्योंकि इधर ये है कि बहुत सारे फार्म खुलते हैं, बहुत सारे फार्म बंद होते हैं, क्योंकि लोगों को चाहिए पैसा बहुत जल्दी, कि अभी डाले तुरंत इससे करोड़ों कमा ले, ऐसा नहीं होता है। धीरे धीरे करके पेशेंस रखना पड़ता है, मेहनत करना पड़ता है, बहुत परेशानी होती है, बहुत चीज़ झेलना पड़ता है, और फार्म में तो बहुत ही चीज़ झेलना पड़ता है। इसमें वही इंसान टिक सकता है जो ज़्यादा मेहनत करता है। थोड़ा से कुछ नहीं होने वाला, बहुत मेहनत करना पड़ता है, बहुत, और दिमाग को सिर्फ इसी पे रखना पड़ता है और कहीं नहीं। पर डे 1 बोरा ख़त्म हो रहा है पर डे। और मैं एक बार अंदर जा के दिखा देता हूँ आपको, तो आप ये देख सकते हैं, ये स्वस्थ है, हर एक चीज़ को बारीकी से देखा है हमने। अभी हमने इसको इसलिए उठा दिया है क्योंकि इससे जो है ना नीचे स्पेस बनेगा। अब ये हम इसको डायरेक्ट 7 बजे गिराएंगे और इसमें कुछ दाना भी डालेंगे, और इसको ज़्यादा नहीं फुल करते गए, इसको यहीं तक फुल करते हैं, आधा से भी ज़्यादा करते हैं, और ये रात भर चलता है। क्योंकि अगर जाना, इसमें ये दिक्कत क्या होती है ना, अगर ज़्यादा दाना देते हैं तो उससे क्या होता है कि लोग ज़्यादा बीट करते हैं, और ज़्यादा बीट करेंगे तो उससे भी प्रॉब्लम होता है, उससे बहुत ज़्यादा गैस बनता है, और वो गैस बनने के कारण फिर हमें दिक्कत होती है। वो गैस बनने के कारण फिर बदबू आता है, उस गैस बनने के कारण इनके पेट में पानी हो जाता है, तो ये लोग पानी बहुत पीने लगते हैं, दाना खाना कम कर देते हैं, इसके कारण बहुत दिक्कत हो जाता है। तो हमने यहाँ से शुरू किया था गाइस, आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ से शुरू किया था और इस रूम तक इसको लाया था। अब हमने इसको बाहर कर दिया, ये बाहर कर दिया।